हाँ आइदान जी होना दानी मियाल मामणी वालो माइलो किंग गीत है ओ है खूबणिया माइलंग है कितगा है ए नोगा है खूबाणी माइला हाँ। जगह होनाराम जी हाँ। रामचंद्र जी और हिमरतो जी वाह। 3 भाई है और हमारे होनाराम जी रे बेटा मास्टर है त्रिलोकाराम जी वाह और पहाड़े बांगा भाई है काका बड़ांगा जका कुंभे जी रा बेटा है गोमाराम जी और बांगे बड़े भाई है जका खीमाराम जी और पूनमाराम जी और मारे हागे दड़े में पड़या हीरा जी माइलान बे हागे हाँ, हागे है। दड़े में ही है वाह सा तो जेना के होना वो और खूबाणिया माइलंग भीमाराम जी बनायो गीत गीत भीम कवि भीम कवि वाह कद के जग कदन खूब जी माइलो सरवास होया जगद बांला रे बैंकुटी बैंकुटी बिन टाइम बात चीज अच्छी बा बनाई वाह हमें तो आज री टाइम में पण उस अलग। टाइम बहुत दुखी मामलो बिन टाइम मेरे मां बा अच्छो काम कियो वाह जना भीमाराम ने ही की दीवी कोनो दान दियो उनते भीमाराम गीत बनायो जना कयो घना बरो के मन हम पूरो याद कोई नहीं पण जो तो है, वो है आप- सतपथ एक संत सुनियो तुम सारे वाह सतपथ एक संत सुनियो तुम सारे सतपथ एक संत सुनियो तुम सारे जाग भयो जंबल के द्वारे द्वारे। शत्रु नर सोन रामचंद्र अड़ियल शायर सिमरत भूप गणा खूब आशत 3 सदर बुड भागी सत बतरीच लोक सिरे सिरे। मंडियो कुम मेल 14 हर पांचम सर सातम सदर होयो आसीर खांड चावड़ाई मेला मान मिठाई भोजन कियो जी में सर सेन भाई पो भेड़ो रिधु माइला जाग कियो रिधु माइला जाग कियो शत्रु नर सोन रामचंद्र आजी इस त्याग दे डिक कियो पिछना सत खूब हालियो सरगा हर बैकुटा मस्त होयो खंदरी हर ढोल बांखिया बाजे मदरी बीण मलार घुरे झीणो और शंख कांसिया खड़नन गहरी जोर गुलाल उड़े गहरी जोर गुलाल उड़े कुंभासुत गोम खेम हर पूनम परदाना मैं राम गिना भाई रिधु मायला जाग कियो तो 4 खूंट 9 खंड देश में प्रगट जस कवि भीम कियो कियो वाह आइदान जी वाह वाह